दोस्तों हमारे पास ये बाइक आया हुआ है। बाइक में क्या प्रॉब्लम दे रहा है कि जो पीछे का ब्रेक होता है, ये वाला ब्रेक, ये ब्रेक मारने से जो पीछे का व्हील होता है उसमें साउंड आ रहा है और व्हील जाम हो रहा है। इसमें दो प्रॉब्लम है। साउंड आता है तो समझ में आ जाता है हाँ साउंड मार रहा है, इसमें क्या हो रहा है, व्हील भी जाम हो रहा है। व्हील जो पीछे होता है या आगे का व्हील जो जाम होता है, कभी भी आगे पीछे व्हील जो जाम होता है तो इंजन हिट होता है। इसको बोलते हैं इंजन, ये गर्म हो जाता है। इंजन ये ज़्यादा गर्म होता है अगर आगे पीछे व्हील जाम रहेगा तो। अभी इसमें जो व्हील पीछे का जाम है, ब्रेक मारने के बाद गाड़ी कभी कभी खड़ी हो जाती है, कभी आवाज़ करता है। इसमें दो चीज़ का इसमें प्रॉब्लम है। तो अभी ये जो व्हील होता है मैं इसको ओपन करने जा रहा हूँ। ओपन करने के बाद इसमें दिखाऊंगा कि इसके अंदर क्या चीज़ प्रॉब्लम है। इस गाड़ी के अंदर इसमें जो ये इसके अंदर जो नट है 19 नंबर का पाना और 14 नंबर का पाना लगता है। अभी बिल को पूरा मैं ओपन करूंगा। ओपन करने के बाद दिखाता हूं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम था। अब ये सब मैंने ओपन कर दिया हूं। अभी एक्सेल निकालना है। अब ये सब एक्सेल निकाल दिया हूं। इसको मैं इससे निकालने जा रहा हूं। ये देखिए दोनों स्क्रू टूट गया हुआ इसका। ये देखिए दोनों स्क्रू टूटने की वजह से ब्रेक जो हो रहा है इस पीछे जाम हो जा रहा था। अब ब्रेक कैसे है, जब जिसे मारते तो फटाक के ब्रेक पकड़ लेता था, ब्रेक जाम कर रहा था। इसलिए कि ये स्प्रिंग टूटा हुआ है, इसलिए ब्रेक को जाम कर दे रहा था। तो इसमें जो स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग एक इधर और एक इधर स्प्रिंग लगा हुआ है, दोनों स्प्रिंग है। इसका जो होता है खांचा इधर एक इधर और इधर इधर, तो स्प्रिंग भी खांचा लगा हुआ है। देखो तो खांचा बना हुआ है, इसमें बैठता है स्प्रिंग। तो दोनों टूट गया हुआ है, तो इसलिए इसमें ब्रेक में जाम हो रहा था और साउंड आ रहा था ब्रेक का। और ये जो स्प्रिंग अगर नहीं लगेगा तो देखिए ये जो लाइनर होता है इसके अंदर, ड्रम के अंदर, इसको बोला जाता है ड्रम। और इसमें ये पकड़ा हुआ रहता है, स्प्रिंग रहता है तो पकड़ा हुआ रहता है। अगर स्प्रिंग नहीं रहता तो ऐसे ओपन रहता है, ऐसे ऐसे लटक जाता है इसके अंदर, कि तभी वो पीछे का व्हील जाम कर देता है। ये देखिए, और स्प्रिंग नहीं है तो जो ये होता है पीछे का, ये बराबर मूव नहीं करेगा, रिटर्न नहीं आएगा। आप दबाओगे रिटर्न नहीं आएगा, उसी जगह अटक जाता है। स्प्रिंग इसलिए लगा हुआ रहता है कि ब्रेक लाइनर दोनों ऐसे साथ में पकड़ा हुआ रहना चाहिए, इसमें अटैच रहना चाहिए। इस तरीका कि लाइनर जो होता है इसमें ड्रम में टच नहीं होना चाहिए, इसलिए इसमें स्प्रिंग लगता है। अभी मैंने स्प्रिंग लेके आ गया हूँ और स्प्रिंग लगाने से पहले आपको दिखा दे रहा हूँ। इसका देखो, ये जो स्प्रिंग होता है देखो ऐसे था, स्प्रिंग ऐसे इसका हो गया हुआ है। ये जो होता है आगे का टूट जाता है, टूटने के बाद यहाँ से निकल जाता है। निकलने के बाद अंदर इसमें ये ड्रम में इसमें रगड़ खा के इसमें जैसे लगता है, लगने के बाद इससे ऐसे इसका ये बेंड हो जाता है। तो ये अभी यूज नहीं होगा। अभी दोनों मैं नया इसमें लगा दे रहा हूँ। लगाने के बाद दिखा रहा हूँ मुँह कैसे करता है। अभी दोनों मैंने इधर फिटिंग कर दिया हूँ। मुँह देखो ऐसे होता है इसका। ये देखिए स्प्रिंग जो काम करता है ऐसे काम करता है। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। बेल आइकन घंटी दबाओगे तो जो नेक्स्ट वीडियो मैं अपलोड करूँगा आपके पास इजी से पहुँच जाएगा।